कौन हेले गोटे एमती गोटे प्रचंड शब्द हो पारे से आम आलोचना करबा। कीर्ति रंजन मल्लिक आम सहित रही असिस्टेंट प्रोफेसर भूतत्व विभाग जे कि आम सहित वर्तमान समय जोड़ी होती अधिक आलोचना करबा। प्रोफेसर मल्लिक जो तीनोटी जिला को थरई देला भली गोटे प्रचंड शब्द होइछि गोटे बड़ बोमा जेमती विस्फोरण हुए से भली शब्द को पाखापाखि 100 किलोमीटर भितर लोक माने ताकू अनुभव करिसेंती थरी उठिथिला किछि समय पय घर द्वारा। तो कौन परिस्थिति रे गोटे एमती घटना घटी थाए बा एहा पछरे कौन हेई थाई पारे कारण बा कौन हेले गोटे एमती शब्द लोक माने अनुभव करि परिबे जदियो लोक माने भाबुछन्ते एडा भूमिकंप हेई थाई पारे बोली। नमस्कार आज्ञा देखो एबे तो आनुष्ठानिक भाव सरकार किंबा कोनोसी तथ्य जाय हस्तगत हेई नहीं किंतु जो आपण कहउछन्ती 100 किलोमीटर रेडियस माने बहुत बड़ एरिया आउ जदि हम देखिबा जाजपुर आ भद्रक आ केउझर एरिया रे माने पत्थर खनन कार्य चालू थाए प्लस मो एरिया भी कहबी केउझर आ जाजपुर एरिया एटा इंडस्ट्रियल एरिया तो जदि जदि कोनोसी माइनिंग एक्टिविटीज जोटा कि वर्तमान भी चालुथिबो माइनिंग एक्टिविटीज रे हेले भी जो आमे विस्फोरण करी पत्थर हटा जाए तो सेटा अति बेसी रे 2-3 किलोमीटर कि 4 किलोमीटर रेडियस रे ही हेई परिबो। बट जो आपण को 100 किलोमीटर रेडियस रे आपण माने आ किमा लोक माने आशंका करचंती मृदु भूमिकंप हेची आमे जो देखिबा ओडिसा रे कोनोसी इलाका रे भूमिकंप हबार कोनोसी केंद्रीभूत हबार कोनोसी हमर अनुमान किंबा वैज्ञानिक तथ्य रु आमे पाउना जदि या हेई पारे गोटे जो मु कहबी जदि आमे भूतत्व हिसाब रे आमे देखिबो या भी पर जेहेतु एटा बहुत तीनोटी डिस्ट्रिक्ट तो बहुत बड़ एरिया आमे एटा को भी एडे दी पारिबा नाही जदि कोनोसी कारण रु जदि कोनोसी गोटे छोट उल्का पिंड भी जदि चिरी कोनोसी जगह रे पड़िबो देन भी हेई पारे। बट मु कहबी कि जते जाय हम पाखरे अनुष्ठानिक कोनोसी तथ्य नाही आमे ताकू नहीं निहती आनुष्ठानिक तथ्य नहीं तो गोटे अनुमान भी करें जो आम जमी आलोचना करते किंतु गोटे जिनस प्रोफेसर मल्लिक जानवा चाहिए आपठार गोटे तीनोटी जिला को गोटे शब्द शुणा जाउछि गोटे प्रचंड शब्द सबकि थरी उठुची 100 किलोमीटर जाए जिते गोटे शब्द शुणा मिलूँ तो निश्चित भाव में गोटे एमती कौन विस्फोरण है गोटे अनुमान करें कि जमी उल्कापिंड हेई थाई पारे बा गोटे भूमिकंप बोली लोक माने जदियो अनुभूत करछन्ती किंतु जदियो तथ्य तो सामना को आसुनी भूमिकंप हेछि बोली तो एमती परिस्थिति केबे आगुरु ओडिसा रे देखबा को मिली छि कि बा एमती गोटे प्रचंड शब्द लोक माने आगुरु अनुभूत करिसन्ती कि नहीं मो नजर नाही किंबा हमर कोनोसी तथ्य नाही जोथरे कि 100 किलोमीटर रेडियस रे एबळी प्रचंड शब्द सुनिचन्ती एवं लोक माने अतर्कित भाव रे बाहर आछन्ती तो एमती कोनोसी नजर नाही मु या कहबी कि पत्थर खनन कार्य जो आम चले सरकारी तथ्य अनुसार जो आम खणी मानकर चले सेठी भी गोटे थाए निर्दिष्ट 2 किलोमीटर कि 2.5 किलोमीटर पर्यंत रेडियस रे लोक मान को खाती करा जाए तापरे डीप माइनिंग रे ए सब एक्टिविटी किंतु 100 किलोमीटर रेडियस रे केबे कदापि एमती आवाज रो नजीर नाही। मु ये कहबी कि वर्तमान आमे अपेक्षा करबा कि कोन तार जदि किछि फिजिसिस्ट माने किछि मत देई पारंती कि ध्वनि किमा तरंगर जदि प्रेशर और डिफरेंस जो किछि हेतिबो तो आमे को अपेक्षा करे को पड़ियो कोन जिंस हेति ताहा भी आमे कहि परिबो। आगे हमको अपेक्षा तो करिया पड़ो जे कोन कारण हेई थाई पारे गोटे जिंस भी गोटे जिंस जो प्रोफेसर मल्लिक जेतेबेले भूमिकंप हितला नेपाल रे आपनकर मने थिबो 2015 मसिया रे जो भूमिकंप हितला सेतेबेले आमे मध्ये अनुभूत करथिलु गोटे घर की साउंड हितला जोरे आ किछि समय पय सब किछि थरी उठिथिला किंतु गोटे जोर साउंड आमे मध्ये सुनिचे तो से जेहेतु गोटे शब्द आसिला आ गोटे प्रचंड शब्द होउची तो प्रथमे लोक माने जेहेतु थरी उठला सब किछि लोक माने ताको भूमिकंप बोली भाबी नै छथि किंतु जदि भूमिकंप न हेई पारे आउ को केस रे एभली गोटे लोक माने प्रचंड शब्द को अनुभव करि परिबे माने आपनकर तथ्य कोन कहूची। हां नेपाल रे जतेबेले हेइतला ततेबेले आमे मध्ये थिलु तो आमे ट्रेमर्स फील करिचु देखंतु जेबे भूमिकंप हुए तेबे तरंग बहुत सृष्टि हुए एच वेव आमे ताको कहू देन ए तरंग गुडा को बहुत हजार किलोमीटर पर्यंत प्रोपागेट करे जोटा कि आमे नेपाल अपन देखिए भूमिकंप बहुत अधिक तीव्रता थिला तो सेति पई कटक भुवनेश्वर ए रीजन को मध्ये आमे एटा को फील करिचु बट से ट्रेमर फील करिचे बट आम जो कहउछन एक्सप्लोसिवनेस और जो साउंड तार कोनोसी गतिविधि भूमिकंप रे देखा जाय नै। आगे आ मु एया ही कहबी कि हमको टिके वेट करियो पड़िबो
आज्ञा निहाती अपेक्षा तो करने को पड़ो कारण कौन आम से तो जाना किंतु आम यहाँ बर्तमान समय गोटे माने कौन होता पारे जेहेतु जड़े भूतत्वविद हिसाब रे कौन कहूँ माने आपणकर परीक्षा निरीक्षा कौन सामना को आसूची गोटे तथ्य कौन कहे जे कौ भली परिस्थिति रे पृथ्वी भितर गोटे कंपन हेले एमती शब्दटा शुणा मिल पारे कि 100 किलोमीटर भितर बा विदेश रे किछि एमती घटनार नजिर रही कि आपणकर माने किछि तथ्य सेमती रही विदेश रे किछि एमती घटना घटला बेले आमर जो केउझर कहउचंती जाजपुर एगुड़ाक आमर भूविज्ञान भाषा क्राटन्स कह जाए स्टेबलाइज्ड लैंड मासेस तो सेगुड़ाक जदि आमे देखिबा एगुड़िक भूमिकंप निरोधी एरिया गुड़ाक तो तेणुकरी आमे कोनोसी वे रे कहि परिबाने कि भूमिकंप जनित कोनोसी एक्टिविटी देखा जायछि आउ हैजार्ड्स रो भी कोनोसी आम पाखरे तथ्य नाही किंबा सुराग भी आमे पाउनो से जगारु मु समय सहित आम देखा पड़ो कौन जिन होती खास करी मु कहबी कि तरंग जनित कौन जमी हो पारे कि प्रेशर डिफरेंस जो अचानक बेले बेले कौन ना जदि आर्द्रता थाए वायुमंडल रे तो प्रेशर डिफरेंस रे बेले बेले घड़घड़ी हवार भी चांसेस अच्छी तो सेटा आमे कहि परिबा तो भाबुची कि फिजिसिस्ट माने याको बेसी नहीं निहाती भाव में जमी गोटे स्पष्ट सूचना तो आसनी जाए आम गोटे खाली आनुमानिक कहीपर कौन होता है पारे किंतु बेंगालुरु रे 2020 एमती गोटे घटना होता जो थे कि माने कई सेकेंड 5 सेकेंड पूरा थरी उठी सबकि लोक मैंने डरिकी बाहर को चली आसते किंतु पर जना पड़ा जे सेटा थिला गोटे माने जो प्रचंड शब्द होता तो सेटा विमान बंदर आसी तो गोटे एठी आमे कौन सही रिजन गोटे कहीपर एटा गोटे कारण होता है पारे नहीं विमान बंदर तो सेटा आखपाख एरिया नुह किंतु हाँ यहाँ देखा जाए कि जो सुपरसोनिक जेट से माने जदि कोनोसी आखपाख एरिया दे जाती तो बहुत तीव्र आवाज आसे आटा भी आप जमी कहते 100 किलोमीटर 3टा डिस्ट्रिक्ट को जाइए 3 कि 5टा 6टा डिस्ट्रिक्ट पर्यंत भी अनुभूत हो पारे बट एमती तो आम पाखे नहीं तथ्य कि भारत मत कौन सुपरसोनिक जेट जीवार सेमती ओडिशार आम मत कहीं लगुनि सेमती कोनोसी रीजन हे पाए आज्ञा किंतु गोटे अचानक जिते शब्द होउची लोक माने घरे थिबे गोटे जोरे साउंड हबो आउ माने थरी उठिबो सब किछि तो लोक माने विभिन्न प्रश्न आसीबा स्वाभाविक कारण जो दर्शक माने मध्य प्रोफेसर मल्लिक देखुचंती तांको भितर भी एसु प्रश्न आसुची जो प्रश्न मु आपनको पचाउची से सब प्रश्न लोकंको भितर भी आसुची जे कोन हेची एक्चुअली काहे कि एम्ति हेला तो गोटे ये जो जिनसटा रही पूर्वर केबे ओडिसा रे गोटे एम्ति जिनस हबार नजिर रही कि ना ना एटा गोटे प्रथम थर आमे कहि परिबा नहीं एटा प्रथम थर मु भी बर्तमान देखुची न्यूज देखुची कारण एमती आम पाखे कौन तथ्य नहीं आगु भी मुझे देखनी कि एमती ये आवाज गोटे है जोटा कि 3टी डिस्ट्रिक्ट को सबुआड़ को लोक मैंने अतर्कित भाव में अच्छा आपन सरका काच एगुड़ा सब भांगा तो बहुत बड़ धरणर कौन गोटे जिन भांगिनी माने कहे ना जो थाकर जिनस गुड़ा सब दोहली जाइए सेगुड़िक साउंड होता है भूमिकंप हेले हुए किंतु आउ गोटे पटे देखो ये जो धनेश्वर छक रही आम जाजपुर रे तो से निकटरे जदि आप देखिए गोटे कबाड़ी गोदाम रे निया लागिला किंतु गोटे कबाड़ी गोदाम रे कोन एते विस्फोरक थिबो जे तार प्रचंड शब्द रे 100 किलोमीटर जाय जीव जदिओ लोक माने कबाड़ी गोदाम रे निया लागिले जदि कौन विस्फोरण होती तेरे से एरिया रे आप देखिए एक्सप्लोजिव कौन गोटे आपण पाखे सुराग रही निश्चय तो मुझे भी देखुची निया लगी बट मत कहीं लगुनि कि एते बड़ एक्सप्लोजन हम तो जदि एक्सप्लोजन होता तो से जगार लोक मानकर जो डिस्ट्रक्शन घर किंबा लोक आखपाख लोकर बहुत धन जीवन नष्ट होबार आशंका थाए जोटा 100 किलोमीटर रेडियस रे अनुभूत होती कौन गोटे तरंग जनित माने डिस्ट्रक्शन जोटा कि झरका विंडो आउ जिनस पत्र गली पड़ा ये सब जिन तो या अपेक्षा करा पड़ो कौन यार आज्ञा अपेक्षा तो करिया पड़िबो जो उल्कापिंड खसिबा कथा हम आलोचना करथिले अच्छा जदि उल्कापिंड कोनोसी जगह रे खसे ताले तार सेटा गोटे कोन प्रचंड शब्द करे आउ तार शब्दटा गोटे बहुत दूर पर्यंत सुना जाए माने सब किछि थरी उठिबो किछि समय पय आज्ञा भारत वर्ष रे प्राय आपण देखिबे छोट बड़ उल्कापिंड पड़ी हमर गोटे महाराष्ट्र रे गोटे लोनार लेक अछि तो से लेक टा गोटे बहुत वर्ष तळे गोटे उल्कापिंड पड़िथिबा परे ही से लेक रो सृष्टि आउ बहुत नजर अछि सिक्लू क्रेटर गोटे अछि यूकाटन पेनिनसुला तो जेते बेले भी कोनोसी गोटे उल्कापिंड हमर वायुमंडल को घर्षण करी
ଯେତେବେଳେ ପୃଥିବୀରେ ମାଡ଼ ହବ ତେବେ ନିଶ୍ଚୟ ବହୁତ ବଡ ଆୱାଜ ହେଇପାରିବ ଆଉ ୟାର ଆୱାଜ ଆପଣ 3ଟା 4ଟା ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବି ଯିବାର କୌଣସି ମାନେ ସନ୍ଦେହ ନାହିଁ ସୋ ସେଟାକୁ ବି ଆମେ ଏଡେଇ ଦେଇ ପାରିବା ନାହିଁ ବଟ୍ ତେବେ ବି ଏବେ ଆମେ ପ୍ରିଲିମିନାରୀ ଷ୍ଟେଜରେ ଏସବୁ ଜିନିଷକୁ ଆକଳନ କରିବା ମତେ ଲାଗୁଛି କି ଆମେ ରହିବା ତେବେ ଦେଖିବା ଆଗକୁ କଣ ଆମର ଗବେଷଣା କିମ୍ବା ସରକାରଙ୍କ କଣ ଆନୁଷ୍ଠାନିକ ତଥ୍ୟ ଆସୁଛି। ଆଜ୍ଞା ତ ନିହାତି ଭାବରେ ଆଗକୁ ଅପେକ୍ଷା କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଯେ କ'ଣ ସବୁ ତଥ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି ଏବଂ ଯେଉଁ କଥା ଆମେ ଆଲୋଚନା ମଧ୍ୟ କରୁଥିଲେ ଯେ କ'ଣ ହେଇଥାଇପାରେ କାରଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ କାରଣ जो कथा आम देखुले जे उल्कापिंड जदि गलुची ताले बा खसुची ताले तार शब्द एभली गोटे प्रचंड होता है पारे किंतु वर्तमान समय किसी स्पष्ट आसी पारो नाही आउ गोटे जिनस भी रोचे जदि कोटी गोटे खनि खादान पाई भी विस्फोरण होउची प्रोफेसर मलिक ताले तार शब्दटी कौन एतिकी जोरे सुना जिवो नाइ नाइ 100 किलोमीटर रेडियस रे कदापि नो जेबे भी कोनोसी गोटे डीप माइनिंग हुए गभीर खनन तो सेही समय जियोलॉजिस्ट माने से माने विभिन्न प्रकार एक्सप्लोसिव आइटम लगांती पहाड़ पर्वत मानकरे आ सेही आखपाख 2 किलोमीटर कि 4 किलोमीटर रेडियस रे लोक मानकु डाकबाजी यंत्र द्वारा चेती दिया जाए तो 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर रेडियस पर्यंत यार आवाज जाई परिबो जाय मध्य तो 100 किलोमीटर रेडियस से मते काई लागुनी एमती कोनोसी भी एक्टिविटी होउची जो द्वारा एपरी बड़ धरणर हेची एक्टिविटी आज्ञा तो आपण को कहवा कथा होची जे एमती गोटे किछि शब्द वर्तमान समय जदि भी कौनसी विस्फोरण पाई होची ताहाले से शब्द एते दूर जाए सुना जीव नाही जो कथा मध्ये आपण आलोचना करथिले बा आमे आलोचना करथिले किंतु ए सब भितर गोटे तो अपेक्षा रहिबो जे कोन हेची घटना एवं ताकू नेकी ही गोटे स्पष्ट चित्र सामना को आसीबो। बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर मलिक आपण सहित जोड़ी हेले एवं आलोचना कले।